बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व शाफ़ी बच्चों के नमूनिया का हर्बल इलाज। लहू ख़यार शंबर या लहू सपिस्ता अजमल या लहू कतान अजमल। ये अजमल दवाखाना ज़्यादातर ये चीज़ें बनाता है, कोई और दवाखाना जिसकी कोई अच्छी शोहरत हो उसकी ये अद्वियात ले लें। डिबिया के ऊपर तरकीब इस्तेमाल दर्ज होती है। बच्चों को हस्ब उम्र दें। बेहतर है कि अरक का उज़बान 2 चम्मच में हल करके पिलाएं। टोटकों से हतलवसा परहेज़ करें और हमेशा रजिस्टर्ड और पेटेंट अद्वियात इस्तेमाल करें। हर इतवार को बच्चों के नमूनिया की होम्यो दवा मदर क्लिनिक अहमदनगर से फ्री हासिल करें और फ्री तिबी मशवरा के लिए कॉल करें।